नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर रोहन वक्ता। मैं एक ऑर्थोपेडिक सर्जन, स्पोर्ट्स एंड लिगामेंट इंजरी स्पेशलिस्ट हूँ, अहमदाबाद, गुजरात से। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि घुटने के अंदर से कट-कट की आवाज़ क्यों आती है। तो सबसे पहला कारण है घुटनों के जोड़ों का घिसारा, यानी कि ऑस्टियोआर्थराइटिस। अगर जोड़ों में घिसारा है, 50, 55 या फिर 60 साल की उम्र के बाद जोड़ों में घिसारा होना काफ़ी कॉमन है। ये घिसारे के कारण जब दोनों हड्डी आपस में टकराती है, उसके बीच में फ्रिक्शन होता है, तो कट-कट की आवाज़ आती है। स्पेशली ये आवाज़ सीढ़ी चढ़ने उतरने टाइम और नीचे उठने बैठने के टाइम आती है। तो अगर आपकी उम्र ज़्यादा है और कट-कट की आवाज़ आती है, तो एक शक्यता ऐसी है कि आपको घुटने का घिसारा हो। तो इसलिए आपको कौन सा रिपोर्ट करवाना चाहिए? तो बेस्ट रिपोर्ट है एक्सरे। घुटने का एक्सरे करवा के आप मालूम कर सकते हो कि अंदर घिसारा है कि नहीं। दूसरा कारण, घुटने के अंदर की गादी का फटना। कभी कभार स्पोर्ट्स इंजरी, रोड एक्सीडेंट या फिर पाँव फिसलने से घुटने के अंदर की जो दो गादी होती है, उसमें से कोई एक गादी फट सकती है और गादी का फटा हुआ टुकड़ा घुटने को इरिटेट करके अंदर के कटकट की आवाज़ करती है। अगर गादी फटी है तो साथ साथ में और सिम्टम जैसे कि सूजन आना, पाँव लॉक हो जाना, नीचे बैठने में तकलीफ होना, वो सारे सिम्टम्स भी आते हैं। ज़्यादातर ये गद्दी जो फटती है तो वो एक्सरे में नहीं दिखती और उसके लिए एमआरआई करवाना आवश्यकता रहता है। तो अगर आपको भी कोई चोट लगी है और बाद में घुटने की आवाज़ में से कट-कट स्टार्ट हो गया है, तो फिर आपको एमआरआई करवाना चाहिए। तीसरे नंबर का कारण है कॉन्ड्रोमलेशिया पटेली। कॉन्ड्रोमलेशिया पटेली यानी कि घुटने की जो आगे की ढकनी होती है, जिसको हम पटेला या फिर नी कैप कहते हैं, उसके नीचे की परत अगर रफ हो गई है तो वो कंडीशन को कॉन्ड्रोमलेशिया पटेली कहते हैं। स्पेशली ये कंडीशन में पालथी लगाने में, नीचे उकड़ू बैठने में, सीढ़ी चढ़ने उतरने में आवाज़ आती है। लंबे टाइम तक अगर आप एक ही जगह पे बैठते हो और फिर जब खड़े होते हो तो घुटनों में दर्द होता है और कट-कट की आवाज़ आती है। तो इसके लिए स्पेशल टाइप का एक्सरे होता है जो आप पीछे देख सकते हो, उसको पटेला स्काईलाइन व्यू कहते हैं। पटेला स्काईलाइन व्यू में हमको पता चलता है कि ढकनी के नीचे जगह है या फिर घिसारा हो गया है। चौथे नंबर का कारण है लूज बॉडी। लूज बॉडी यानी कभी कभार घुटने के अंदर हड्डी का या फिर कार्टिलेज या मेनिस्कस का टुकड़ा सेपरेट होकर घुटनों के अंदर घूमता रहता है, जिसको हम लूज बॉडी कहते हैं। ये लूज बॉडी होने के कई कारण हैं, जैसे कि पहले कोई पाँव ट्विस्ट हो जाना और उसमें से हड्डी का टुकड़ा सेपरेट हो जाना, पटेला डिसलोकेशन यानी कि ढकनी का खिसक जाना, या फिर ऑस्टियोआर्थराइटिस में भी जो ऑस्टियोफाइट्स बनते हैं वो सेपरेट होके लूज बॉडी बना सकते हैं और उसके कारण घुटने में से कटकट की आवाज़ आती है और वो लॉकिंग सिम्टम्स भी क्रिएट करते हैं। 5वें नंबर का कारण है लिगामेंट इंजरी। अगर घुटने के अंदर जो लिगामेंट होता है जैसे कि एसीएल, पीसीएल, उसमें से अगर कोई लिगामेंट टूट जाता है तो पाँव लचक जाता है और लचकने के कारण घुटनों में गादी फटना, कार्टिलेज इंजरी होना और घिसारे होने की तकलीफ होती है। तो लिगामेंट इंजरी में से भी घुटने में से कटकट की आवाज़ आती है। लिगामेंट इंजरी है उसको कंफर्म करने के लिए हम मरीज को एमआरआई प्रिस्क्राइब करते हैं। एमआरआई में से हमको पता चलता है कि लिगामेंट के साथ साथ और कोई इंजरी है कि नहीं। फ्रेंड्स, ये वीडियो में हमने मुख्य 5 कारणों के बारे में बात की। वैसे घुटने में से कटकट आवाज़ आने के काफ़ी कारण है, लेकिन ये 5 मुख्य कारणों की वजह से घुटने में से आवाज़ आ सकती है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है, क्वेश्चन है, तो आप हमें लिख के भेज सकते हो और ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।